मानसून या बरसात में कौन कौन से फूलों के पौधे लगा सकते हैं, चलिए बताते हैं। सबसे पहले नंबर पर है रेन लिली का प्लांट। इसको बल्ब और सीड्स दोनों से लगा सकते हैं। इसमें बहुत सारे कलर ऑप्शन मिल जाते हैं। इसके बल्ब बहुत ही आसानी से 1 से 2 में मल्टीप्लाई हो जाते हैं। रेन लिली को वेल ड्रेन सॉइल काफी पसंद होती है। दोस्तों, हमारा अगला प्लांट है पेरीविंकल या सदाबहार का। ये एक परमानेंट प्लांट है। इस प्लांट को बारिश के मौसम में कटिंग से बहुत ही आसानी से लगा सकते हैं। इस प्लांट को फुल सनलाइट काफी पसंद है। इसके बाद नेक्स्ट प्लांट है हम सबका फेवरेट मोगरा का।